نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اختلاف کے وقت اختلاف زندگی کا ایک حصہ ہے. اگر ہم کائنات میں غور کریں تو آپ دیکھیں گے کہ رات اور دن میں اختلاف ہے, ہواؤں کے آنے جانے کے ڈائریکشن میں اختلاف ہے, آسمان کے مختلف رنگوں, بادلوں کی شکلوں, درختوں کے مختلف سائز اور اس کے رنگ اور شیڈ, مختلف روٹس اینڈ ویجیٹیبل, مختلف انسان, ان کے رنگ, پہاڑوں کے رنگ, مختلف زبانیں, مختلف شکلیں, مختلف عادات. اگر آپ غور کریں تو کائنات اختلاف سے بھری ہوئی ہے. سورۃ فاطر کی اگر آپ ابتدائی کچھ آیات دیکھیں تو ان میں آپ کو پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ مختلف چیزوں کے اختلاف کا خاص طور پر ذکر کرتے ہیں اور ان کے رنگوں کا اختلاف کا خصوصی طور پر مینشن کرتے ہیں کہ مختلف ان الوان ہا اور مختلف ان الوان ہو کہ ان کے رنگ مختلف ہیں. مثلاً آپ یہاں پر دیکھتے ہیں آیت نمبر ہے یہ 26-27, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الم تر ان اللہ انزل من السماء ماء, کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ بے شک اللہ نے آسمان سے پانی اتارا, تو اخرجنا به ثمرات, پھر ہم نے اس پانی کے ساتھ پھل نکالے, مختلف الوان جن کے رنگ مختلف ہیں, ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف الوان, اور پہاڑوں میں سے بھی مختلف طرح کی دھاریاں ہیں سفید اور سرخ رنگ کی جن کے رنگ مختلف ہیں, شیڈ مختلف ہیں, وغرابی وسود اور کالے سیاہ, ومن الناس اور لوگوں میں سے یعنی لوگوں کے بھی, والدواب اور جانور اینیمل, والانعام اور مویشی جانور, مختلف الوانہ ان کے رنگ بھی مختلف ہیں, كذلك اسی طرح, انما یخشى اللہ من عباده العلماء, بے شک اللہ سے اس کے علم والے بندے بھی ڈرتے ہیں, یعنی جن کے اندر اللہ کی معرفت ہوتی ہے, اپنی معرفت ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کی معرفت ہوتی ہے, اور پھر مختلف مزاجوں کے اختلاف کو جو سمجھتے ہیں ان کے اندر ایک خشیت آتی ہے, اللہ کا خوف آتا ہے, وہ ہمبل ہوتے ہیں, ان کے اندر عاجزی آتی ہے اور پھر اس کے مطابق وہ لوگوں کے ساتھ صحیح معاملہ کرتے ہیں. یہ لکھتے ہیں کہ اختلاف زندگی کا ایک حصہ ہے, مختلف اسباب سے لوگوں کے درمیان اختلاف ہوتا رہتا ہے, جس طرح عام لوگوں کے درمیان اختلاف ہوتا ہے اسی طرح مخلص اور مومن کے درمیان بھی اختلاف پیش آتا ہے, یعنی ہر جگہ اختلاف ہوگا. اختلاف کے ہونے کو روکا نہیں جا سکتا, یعنی اگر آپ یہ کہیں کہ میں اختلاف ختم کر دوں گی تو یہ نہیں ہو سکتا, ممکن ہی نہیں. البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ اختلاف کے باوجود آدمی اپنے آپ کو صحیح رویے پر قائم رکھے, یعنی جب اختلاف ہو جائے, رائے میں اختلاف, چوائس میں اختلاف, پسند ناپسند میں اختلاف, تو پھر اس وقت اپنے آپ کو انسان صحیح رویے اور صحیح طریقے اور صحیح اخلاق پہ قائم رکھے, اختلاف کے وقت بد اخلاقی نہ برتے, یعنی اختلاف کو برداشت کرے, اس وقت ایسا رویہ اختیار نہ کرے کہ جس سے انسان حمل اور وقار اور بہترین معاملے کے دائرے سے باہر آ جائے. مومن وہ ہے جو اختلاف کو نیت کا مسئلہ نہ بنائے, یہ نہ کہے کہ خلاف کی تو نیت ہی خراب تھی اس لیے اس نے ایسی بات کہی, اختلاف کو اسی دائرے تک محدود رکھے جہاں اختلاف پیدا ہوا ہے. ایک معاملے میں اختلاف کی وجہ سے کسی کو ہر معاملہ میں غلط سمجھ لینا, ایک معاملے میں اختلاف پیش آنے کے بعد اس کو منافق, بدنیت اور غیر مخلص کہنے لگنا, یہ سراسر غیر اسلامی طریقہ ہے. یعنی اگر کسی سے ایک رائے میں آپ ڈفر کر رہے ہیں تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس شخص کا ہر کام ہی غلط ہو گیا اور آپ اس کے ظاہر کے بعد اس کے اندر تک بھی چلے گئے اور اس کو بھی بلیم کرنے لگے, اس کے باطن پہ بھی شک کرنے لگے جو کہ ہمارے سامنے ہے ہی نہیں, جس کو صرف اللہ جانتا ہے. اختلاف پیش آنے کے وقت تعلقات ختم کرنا صحیح نہیں, مثلا شوہر بیوی کے درمیان اختلاف ہو گیا یا بچوں اور والدین کے درمیان یا کسی اور کے درمیان, اس کا مطلب یہ نہیں کہ انسان بول چال بند کر دی,
इख्तलाफी मसले पर संजीदा बहस जारी रखते हुए इख्तलाफी मसला पर संजीदा बहस जारी रखते हुए बाकी ताल्लुकात को बदस्तूर कायम रखना चाहिए, यानी ताल्लुकात बाकी रहने लेकिन इख्तलाफ अपनी जगह। इख्तलाफ वाले शख्स से सलाम और कलाम बंद करना या उसके साथ उठना बैठना छोड़ देना किसी भी हाल में दुरुस्त है। मौजूदा दुनिया में हर चीज बड़ा इम्तिहान होती है, इसी तरह इख्तलाफ के इम्तिहान के लिए है। आदमी को चाहिए कि वो इख्तलाफ के वक्त सख्त मुहतात रहे, इख्तलाफ के वक्त सख्त मुहतात रहे। वो मुसलसल कोशिश करे कि उससे कोई ऐसा गलत रद्द अमल जाहिर न हो जो अल्लाह को पसंद नहीं। मेरे इख्तलाफ के वक्त पूरा कॉन्शियस हो जाए कि अब मेरा इम्तिहान शुरू हो गया है। आप सब अपने आप को अगर ये बात याद रखाएं कि जहां भी कहीं आपका डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो, कहीं कोई टकराव हो जाए किसी के साथ, तो फौरन अपने ऊपर कंट्रोल करना शुरू करें, तो अपना जायजा लें, अपनी हालत को देखें और सोचे इस वक्त मेरा टेस्ट शुरू हो गया और मुझे ये टेस्ट अब किस तरह पास करना है। तो उस वक्त इंसान बहुत मुहतात हो जाए, वो मुसलसल कोशिश करे कि उससे कोई ऐसा गलत रद्दअमल जाहिर न हो जो अल्लाह को पसंद नहीं। इख्तलाफ के वक्त इंसाफ पर कायम रहना बिना शुबा एक मुश्किल काम है, यानी बहुत मशक्कत का काम है कि इंसान उस वक्त सही रवैया अख्तियार करे और सही बात समझे, मगर इसका सवाब भी बहुत ज्यादा है। इस्लाम में हर दुरुस्त काम इबादत होता है, ये भी एक आला इबादत है कि इख्तलाफ और निजा यानी खिंचाव की सूरत में पेश आने के बावजूद आदमी अपने दिल को दुश्मनी और इंतकाम की नफ्सियात से बचाए, यानी इख्तलाफ हो जाए लेकिन दिल में ग्रज न रखे, कीना और बुग्ध न रखे और बदला लेने की न ठाने। इख्तलाफ के बावजूद वो इंसाफ की रविश पर कायम रहे, जो जिस हक है उसको दे, यानी जिस शख्स का जो भी हक है उसे देता रहे। अगर उसका हक है तो उसे रिस्पेक्ट दी जाए या उसके साथ नरमी और शफकत का मामला किया जाए तो उसमें कभी ना आने दे। इख्तलाफ पेश आना बुरा नहीं, बुरा ये है कि इख्तलाफ पेश आने के बाद आदमी इम्तिहान में पूरा ना उतरे, यानी इख्तलाफ तो होगा लेकिन बात यह है कि फिर हम कहां खड़े होंगे उसके बाद, कामयाबी उसकी तरफ या नाकामी, यानी हम कामयाब हो गए या नाकाम। असल बात यह है इख्तलाफ के वक्त तकवा की हद में रहना अजीम इस्लामी अमल, और रमजान तो है तकवा के ग्रोथ के लिए और तकवा की तकवा को बढ़ाने के लिए और तकवा को ज्यादा ज्यादा अपने अंदर जागरूक करने के लिए। इसलिए खुसूसी तौर पर इस महीने में आप इस चीज की प्रैक्टिस कीजिए। तो इख्तलाफ के वक्त करना क्या है, तकवा की हद में रहना, और ये बहुत बड़ा अमल, बहुत बड़ी इबादत। और इख्तलाफ के वक्त तकवा की हद से निकल जाना इंतहाई संगीन किस्म का गैर इस्लामी अमल, यानी अगर उस वक्त इंसान अगले इंसाफ से काम नहीं लेता, ये जज्बातियत का शिकार होकर गलत बात जबान से निकालता है या दूसरे पर ज्यादती कर जाता है, तो फिर ऐसे रोजे का और ऐसे भूखे पैसे रहने का कोई फायदा नहीं। तो हम सब के लिए बेहद जरूरी है कि कहीं पर भी जहाँ किसी की बात हमें अच्छी न लगे, किसी की कोई बात हमें पसंद न आए या वो हमारी बात के खिलाफ से बात करे, तो उस वक्त सब्र तहम्मुल के सामने खामोशी इख्तियार करें, बात को सही तौर पर एनालाइज करें, अगर दूसरे का नुकसान अगर सही हो तो उसे कबूल कर लें और अगर गलत हो तो खामोशी इख्तियार कर लें, बताने के बाद कि ये गलत है, और फिर आप अपना काम करें और वो अपनी बात का खुद जवाब दे होगा, क्योंकि हमारा फर्ज सिर्फ इतना ही है कि हम दूसरे को गलत और सही के बारे में बता दें, अमर बिल मारूफ कर दें, नहीं बिल मुनकर कर दें, बुराई से रोक दें, उसके बाद वो ना रुके तो फिर उसका अपना काम, क्योंकि हमेशा हमें ये ताकत नहीं होती कि बुराई को हाथ से ही रोके, बाजू का सिर्फ जबान से रोकना भी काफी हो जाता है। दादा तलाब के वक्त उससे रिलेटेड एक स्टूडेंट का कमेंट है जी, और लिखा है कि अल्हम्दुलिल्लाह आपकी काम एक तारुफ की क्लास सुनने का मौका मिला, आपकी अगर पिछली क्लास से रिलेटेड एक इख्तलाफ का वक्त शेयर करना चाहती हूँ जो मेरे घर में पेश आया। शाम का वक्त था, मेरे हस्बैंड जॉब से आए,
नीति अटल के रवैये के साथ कि आप लोग कम अज कम रमजान में इफ्तार के वक्त खाना तो नहीं खाते ना, क्योंकि पहले हमेशा स्नैक्स खाए थे और आम पेशा के वक्त खाना सही तरीका है। तीन बातें जो मैं ऐड करना चाहूंगी कि ये तनकीदी और टॉन्टिंग रवैया तकरीबन हर दिन में मेरे हस्बैंड सुनते रहते हैं। ये रिश्तेदार उम्र में 8 साल छोटे भी हैं, सारी बातें बच्चों के सामने की गई जिनको गंदी खाने की अहमियत बताते रहते हैं। मैं खामोश रही लेके अपने हस्बैंड का अगला जवाब जो टॉपिक से हट कर था देख कर मैंने एक ऐसे इख्तलाफ के वक्त के पास के आपके पास इस्तेदार भी हो और अपना तरीका जो कि सही हो इख्तलाफ की सजा आराम से हो सकती थी। उन्होंने जरा भी गुस्से का इजहार ना किया जबकि मुझे मालूम हो गया था कि सुबह 10 से 11 बजे तक खाना खाया हुआ और मजीद जिंदगी में इतनी सारी चीजें चल रही है, दिल में जो कुछ है इनको सुना दें। खासतौर पर अपने बच्चों के सामने आपकी तकदीर को भी गलत देख कहे तो आप अंदाजा कर सकते दिल में क्या गुजरी होगी। मैंने जो सबक सीखा कि 15 साल की शादी कैसे बहुत सारी खूबियों के साथ अपने मियाँ के सवेर बदल जैल बातें सीखी उससे बेकाबू की भी कभी कोई और वजह या परेशानी आपको इख्तलाफ के वक्त चाहे छोटी सी हो उससे पर उभार सकती है बात मजीद बिगड़ सकती। नंबर टू, किसी भी बदमिजाजी का सामना हो और किसी के मिजाज को मालूम हो तो इख्तलाफ के मौके पर हिकमत से काम लेना चाहिए, उस अगर किसी बात में गलत समझी हो तो रहनुमाई कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाह आपने बहुत अच्छी तरह बात समझ ली है कि बहुत सी चीज़ों के मौके पर ऐसी चीज़ें होती हैं लेकिन ये कि अगर उनको बढ़ा दिया जाए तो बहुत बढ़ जाती हैं और अगर उनको काबू पा लिया जाए तो काबू भी हो जाता है। तो अल्लाह ताला ने हमें चॉइसेस दी हैं, हमें बेहतर चॉइसेस इस्तेमाल करनी चाहिए। वालेकुम अस्सलाम व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान के साथ साथ इस्लाम एक तारुफ किताब से ताल्लुक हमारे इल्म में इजाफा कर रहा है, अल्लाह ताला हमें इसके मुताबिक अमल करने वाला बना दे, आमीन। सदा मुख्तलिफ मामलात में इख्तलाफ के वक्त हमारा रवैया क्या होता है, मैंने इस हवाले से ये बात देखी कि कुरान से ताल्लुक से पहले और ताल्लुक के बाद हमारा रवैया बहुत मुख्तलिफ होता है। कुरान हमारे रवैये पर बहुत असर करता है। मसलन आजकल मस्जिदों में हर वक्त औरतों के दरमियान मुख्य बातों पर इख्तलाफ मिलता है, कभी तहियतुल मस्जिद पर क्यों इस वक्त नफल पढ़ती हो, सजदा इस वक्त करना मना है, या कभी जुमे की नमाज में ज़ोहर की 4 सुन्नत पढ़ने पर, कभी तरावीह की 4 रकात के बाद की दुआ पर और कभी वितर पढ़ने के तरीके पर। आज के रमजान की वजह से औरतें मस्जिद ज्यादा जा रही हैं तो ये इख्तलाफ बहुत नजर आ रहा है। खुद मुझे भी डायरेक्ट कहा गया कि आप ऐसा क्यों कह रही हैं, और मैंने अपने आप को उनकी जगह पर रखा और सोचा कि जब मैं कुरान से डायरेक्ट ना जुड़ी थी तो ये सारी बातें मेरे जहन में भी होंगी, और अल्हम्दुलिल्लाह जब से मैंने नमाज नबी की क्लास की तो मुझे दलाइल मिल गई कि क्या सही है और क्या गलत है। मैं सिर्फ इतना कर सकी कि लोगों को नमाज नबी की किताब दी और कुछ मसाइल सही हदीस से प्रिंट करा के दे दिए, क्योंकि लिखी हुई चीज बेहतर जवाब होती है। जज़ाकअल्लाह खैर कतीर, अल्लाह ताला आपकी जिंदगी बाबरकत करे और आपको खैर कतीर अता फरमाए, आमीन। आपको भी ये एक और कमेंट है, एक स्टूडेंट ने अपना पर्सनल एक्सपीरियंस लिखा जी, ये लिखती है कि अस्सलाम वालेकुम प्यारी सादा। वालेकुम सलाम। इख्तलाफ से रिलेटेड एक इंसिडेंट आपके साथ शेयर करना चाहूंगी। मेरे हस्बैंड का ताल्लुक एक दूसरी जमात से है और उनका एक अपना स्टैंड है। इख्तलाफ और गलत फहमी इतनी ज्यादा है कि अलविदा के बारे में मेरे हस्बैंड के दोस्त हैरत करते हैं कि आप और आपकी वाइफ एक घर में कैसे रहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर में ये नाजुक टॉपिक तो है मगर संगीन नहीं, मगर कभी कभार अलविदा डस बिकम द टॉपिक ऑफ डिस्कशन एंड इशू फॉर माय हस्बैंड। कुछ दिन पहले ऐसा हुआ, मेरे हस्बैंड कहीं से कुछ सुनकर आए घर में खूब अपसेट हुए, मैं खामोश रही। मैंने सोचा कि इनका मूड अभी ऐसा नहीं कि कुछ भी समझाया जाए। मैंने नमाज पढ़ी और दुआ की कि या अल्लाह तू मुझे रास्ता दिखा कि मैं क्या करूं। और साथ मेरे नमाज पढ़ के वापस आई तो देखा कि वो एंटायर अलहुदा एक फतवा खोल कर बैठे हैं। मेरा दिल हलक में आ गया कि मैंने फिर अल्लाह से दुआ की कि या अल्लाह तू बेहतर जानते हैं कि सही गलत क्या है, मुझे रास्ता दिखा कि मैं इस मसले को कैसे अप्रोच करूँ। संडे का दिन था, मुझे बहुत डर था कि कहीं इमोशनल होकर मेरे हस्बैंड मेरी क्लास का बंद करा दें। जब वो नमाज के लिए उठे तो मैंने वो फतवा पढ़ा, उसे पढ़कर मेरे आंसू निकल आए। मैंने इनसे कहा, साहब ऐसा तो नहीं कि आपने सादा को सुना ना हो, या जो वो कुरान और सुन्नत की तालीम देती है उसको ना
अल्लाह, आप खुद समझदार हैं कि जो इस फतवे में लिखा है वो हक है। आपको याद है मैं कैसी थी? उस्तादा ने मुझे कुरान से जोड़ा। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी जिंदगी का मकसद अल्लाह की अताअत, सुन्नत की पैरवी और आखरत को मेरी मंजिल बना दी। क्या वो गलत है जिन्हें अल्लाह ने जरिया बनाकर मेरी दीन की इस्लाह की? जब मैं उनके बारे में या इस स्कूल के बारे में कुछ बेमानी और फॉल्स बात सुनूंगी तो मेरे आंसू तो निकलेंगी। अल्हम्दुलिल्लाह वो पत्ता पढ़ कर मेरे शौहर खुद ही समझ गए कि ये ताज़ा की बातों को ट्विस्ट किया गया है। इख्तलाफ का टॉपिक पढ़ कर और भी क्लियर हो गया कि हर बात में बिहेव करना जरूरी नहीं। आप जवाब ना दे सके तो खामोशी बेस्ट जवाब है। अल्लाह ताला से खूब दुआ करें। अल्हम्दुलिल्लाह उस्तादा, The way you are teaching us Islamic tarikh help us in dealing with everyday issues with the best of hikmah. Alhamdulillah. Ustaz, Allah Ta'ala aapko hamesha khush rakhe aur humko aapke ilm se hamesha fayda uthane ki taufeeq de. Amin. Hum sabko, aapko bhi. Comment hai. Ye likhti hai ki Assalamu Alaikum. Wa Alaikum Assalam. Main ikhtilaf se related aapse apna tajurba share karna chahti hu jo do din pehle mere saath hua. मेरे हस्बैंड घर आए बहुत थके हुए थे, कमर में भी दर्द था। मैंने एक पेन रिलीविंग क्रीम ली और उनकी बैक पर मसाज करना शुरू किया तो एक मिनट बाद वो चीखने लगे कि ये क्या लगा दी, इससे मुझे बहुत जलन हो रही है। मैंने कहा कि नई पेन रिलीविंग क्रीम है और मैंने सोचा इसके लगाने से आप अच्छा फील करेंगे। मगर मेरे हस्बैंड बजाय इसके कि मैं शुक्रगुजार हूँ बहुत फ्रस्ट्रेट हुए, बाथरूम में जाकर अपनी बैग को वॉश किया। मुझे बहुत बुरा लगा कि मैंने तो अपनी तरफ से हेल्प करने की कोशिश की थी और ये तो सब उलट हो गया। बाद में उन्होंने मुझे कहा कि तुम यहाँ से चली जाओ, दूसरे कमरे में सो जाओ, नाराज होके मुझसे बात भी नहीं की। मैंने ईशा की नमाज पढ़ी, इसके बाद दो नफल पढ़े और सो गई। जब मैं सुबह उठी तो दिल बहुत भारी था मगर मैंने सब्र किया, किचन में आई और इख्तलाफ के वक्त वाला टॉपिक किताब में से निकाल के दोबारा पढ़ा। इससे मुझे बहुत सुकून मिला। मैंने नाश्ता बनाया और फिर अपने शौहर को मुस्कुरा कर उनके काम के लिए रुखसत किया। हालांकि इस वक्त मेरा मुस्कुराने को बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा था मगर मैंने ये सब अल्लाह की खातिर कर लिया। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुशी है कि हम इतनी अच्छी बातें पढ़ रहे हैं जिससे रोजमर्रा जिंदगी में गाइडेंस मिलती रहती है। और इस पर भी अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला ने हमें आप जैसी उस्ताद दी जो हमें गाइड करती रहती है कि हम अपनी जिंदगी को कैसे बेहतर बनाए। जज़ाकअल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ कि अल्लाह ताला वाकई हमें अमल करने वाला बनाए कि तो अमल से जिंदगी बनती। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुक व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।